हेलो दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए मेरे मेडिसिन एंड इस्लामिक नॉलेज चैनल को और बेल आइकन को दबा दें ताकि जब भी मैं भविष्य में अपनी कोई वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वो वीडियो सबसे पहले देख सकें। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मेडिसिन एंड इस्लामिक नॉलेज। आज हम आपके लिए टिक्सिलिक सिरप का रिव्यू करेंगे और बताएंगे कि यह कैसे काम करता है और इसका यूज क्या है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है, इसकी डोज क्या है। तो दोस्तों, अगर आपका बच्चा खांसी, सर्दी या फिर जुकाम से परेशान है तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। यह वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी आपके बच्चे को सर्दी वाली खांसी से बचाने के लिए। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूं आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वो वीडियो सबसे पहले देख सकें। आइए शुरू करते हैं टिक्सिलिक्स का रिव्यू। टिक्सिलिक्स न्यू सिरप को एबर्ट कंपनी बनाती है, जो कि बहुत जानी मानी कंपनी है। एबर्ट कंपनी के प्रोडक्ट पर डॉक्टर्स बहुत विश्वास करते हैं और इसके प्रोडक्ट को ज़्यादा प्रिस्क्राइब करते हैं। इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसके अंदर है प्रोमेथाजिन हाइड्रोक्लोराइड 1.5 mg और फोलकोडिन 1.5 mg। इसका प्राइस 85 रुपीज़ पर 60 ml बोतल है। यह एक कांच की बोतल है, तो आप इसका यूज बहुत केयरफुली करें। जानते हैं यह काम कैसे करता है। प्रोमेथाजिन एलर्जी से संबंधित किसी भी बीमारी में दिया जाता है। यह एक एंटीहिस्टामिनिक होता है। यह शरीर में एलर्जी वाली खांसी पैदा करने वाले हिस्टामिन्स को ब्लॉक करता है। फोलकोडिन यह सूखी खांसी को दबाने का काम करता है। यह ओपियोइड ग्रुप का एनाल्जेसिक भी होता है। आइए बात करते हैं इसके यूज की। टिक्सिलिक सिरप को इन सभी बीमारियों में दिया जाता है, जैसे एलर्जी वाली खांसी, सूखी खांसी, आँख से खांसी जुकाम की वजह से पानी आना, नाक बहना, उल्टी या फिर चक्कर आना, इन सभी में यह काम करता है। जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट। इसका साइड इफ़ेक्ट होता है ज़्यादा नींद आना, ऊँघना यानी सुस्ती आना, मुंह सूखना, सिर दर्द, शरीर में कंपन होना और बेचैनी, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। आइए बात करें इसकी डोज की। दोस्तों, बेहतर होगा कि आप अपने डॉक्टर की सलाह से ही इसका सेवन अपने बच्चे को कराएं, क्योंकि यह शेड्यूल एच की दवाई है, तो इसका सेवन बिना किसी डॉक्टर के प्रिस्क्राइब के ना करें। आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी है हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड या फिर किसी मेडिसिन से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन आपको पूछना है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपके सवाल का जवाब ज़रूर दूंगा। हम अपने चैनल पर मेडिसिन और इस्लामिक वीडियो अपलोड करते रहते हैं। धन्यवाद।